आबिद प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। आबिद कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। आबिद भाई कोई आपको दिल से याद कर रहा है, कृपया अपना फ़ोन उठाएं। आबिद समवन इज़ कॉलिंग यू। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है आदिल और मैं लेकर आया हूँ आबिद नाम की रिंगटोन। आबिद आपको रिंगटोन कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आप भी आबिद नाम की रिंगटोन की तरह अपने नाम की रिंगटोन बनाना चाहते हैं तो मेरे चैनल F9 को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस वीडियो को लाइक और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच।